दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल नॉलेज गुरु विकास में। मैं विकास। दोस्तों अगर आप खेलकूद, राजनीति, देश विदेश और या अन्य क्षेत्र की रोचक जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ना करना भूलें। हड्डियों से कटकट की आवाज आना क्या किसी बीमारी की निशानी है? आजकल कई लोगों को उठते बैठते या चलते फिरते शरीर के जोड़ों से कटकट की आवाज आती है। इस परेशानी को आजकल अधिकांश लोग महसूस करते रहते हैं। इस साल की शुरुआत में इसकी भुक्तभोगी मैं खुद रहा हूँ। थायराइड की समस्या के कारण मुझे ऐसा हुआ था। अक्सर उठते बैठते या काम करते हड्डियों से कटकट की आवाज आती। डॉक्टर ने सबसे पहले मैं सारे दिन में खाने में क्या क्या लेता हूँ के सवाल से ही शुरुआत की थी। मुख्य रूप से भोजन में कैल्शियम की सही मात्रा का सेवन नहीं करने से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। साथ ही उन्होंने बताया कि जोड़ों से ये आवाज आना ऑस्टियोआर्थराइटिस का भी संकेत है। डॉक्टर ने बताया कि घुटने से कटकट की आवाज आने का अर्थ है घुटने के जोड़ों में तरलता या लिक्विड की कमी का होना। जिस तरह मशीन के पुर्जों में ग्रीस या तेल डाला जाता है ताकि वो चिकनाहट बनी रहे, इसी तरह घुटने के जोड़ों में हड्डियों के बीच तरल और चिकना पदार्थ होता है। जब घुटने में तरलता या चिकनाहट की कमी हो जाती है तो हड्डियां आपस में रगड़ खाती हैं और कटकट की आवाज आने लगती है। कई बार जोड़ों के बाहर मौजूद मांसपेशियों के टेंडन या लिगामेंट्स की रगड़ से भी आवाज सुनाई देती है। हमारे शरीर में ऊतकों के समूहों को कार्टिलेज कहते हैं। आमतौर पर कार्टिलेज एक आरामदायक कुशन के जैसे दो हड्डियों के कार्य में अर्थात मूवमेंट में सहायता करते हैं और कार्टिलेज के घिसने पर दोनों हड्डियां आपस में घिसने से आवाज करने लगती हैं। हड्डियों से कटकट की आवाज का मतलब हड्डियों में वायु का अधिक होना भी एक कारण हो सकता है। इसी कारण से हड्डियों के जोड़ों में या बबल्स बनते हैं और टूटते हैं, जिसके कारण हड्डियों से कटकट की आवाज निकलती है। शुरू में तो इन आवाजों से कोई वैसे तकलीफ नहीं होती, पर आगे चलकर यह असहनीय पीड़ा का कारण बन सकती है। हड्डियों से आवाज आने का मतलब लुब्रिकेट का कमी भी हो सकता है। अपने दैनिक आहार में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन की मात्रा पूरी करने के लिए दूध, मेथी, चना, गुड़ और हरी सब्जियों का प्रयोग करें। काफी देर एसी में भी न रहें और अपने शरीर को पर्याप्त ऊर्जा की रोशनी में लाएं। तो आज का ये दोस्तों जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। ऐसे ही रोचक जानकारी लेकर फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।